क्या आप जानते हैं कि माइक्रोवेव में गर्म किया हुआ भोजन बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह होता है? अगर आपको नहीं पता है तो आप एक प्रयोग करके देख सकते हैं कि 1 लीटर पानी लीजिए और उसको माइक्रोवेव में गर्म कीजिए। ठंडा हो जाने पर उसको किसी पौधे में या गमले में डालते जाइए। 15 दिनों के बाद आप देखेंगे कि वो पौधा मर गया है, सूख गया है, ख़त्म हो गया है। ये हमारा मानव शरीर है जो कि उसको झेलता रहता है, पर कहीं ना कहीं बहुत तेज़ी से दुष्प्रभाव हमारे सेलुलर लेवल पर पड़ता है। होता यह है कि जब भोजन के एटम्स जब माइक्रोवेव में हीट होते हैं, गर्म होते हैं, तो उनमें मौजूद मिनरल्स, विटामिन्स टॉक्सिक नेचर के कन्वर्ट हो जाते हैं और ये हमें हमारी सेहत के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं। तो बहुत ही सोच समझ करके माइक्रोवेव का इस्तेमाल करें, हाईली रिक्वायर्ड हो तभी इस्तेमाल करें। अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। नमस्कार।